पंडा। कंचन कलसा ज्योति जलाए, धूप दीप की होए आरती। शोभा द्वार की कहीं न जाए, मैहर नगरी स्वर्ग बना दई। दर्शन को आते नर नार, मनोकामना पूर्ण होती। बाटे मैया प्यारे दुलार, मनोकामना पूर्ण होती। मनोकामना पूर्ण होती, बाटे मैया प्यारे दुलार। कोई चढ़ावे ध्वजा नारियल, कोई चढ़ावे फूलन हार। दुर्लभ दर्शन जगदम्बा के, भक्तों की है लगी कतार। बाना गले भुवन पे माँ के, घंटा अजब करे टनकार। मंगल गान करे जोगनिया, खेले भाव लते छिटकार। होम लगावे माइक पंडा, भागे भूत सुनत खिसियाए। इस जंगल में आल्हा उदल, माँ की करी तपस्या। जिन पर कृपा भई शारद की, दुनिया की रत रही है गाय। सुनो ध्यान से माँ की कहानी, हमने सुनी जो तुम्हें सुनाए। सुनो ध्यान से माँ की कहानी। सुनो ध्यान से माँ की कहानी, हमने सुनी जो तुम्हें सुनाए। जय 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 जगदम्बा भवानी, मैहर वाली शारदा माँ। दुखियों के दुख हरने वाली, तेरी धर्म ध्वजा लहराए। पर्वतवासिनी नाम तुम्हारा, सन्मुख तुम्हारे काल डराए। भिन्न भिन्न रूपों में मैया, सारे जग को खेल खिलाए। चमत्कारणी है महारानी, लीला तुम्हारी कहीं न जाए। शक्ति प्रबल प्रचंड है तुम में, महिमा भक्त रहे हैं गा। जो कोई सुमरन करे हृदय से, हरदम उसकी करी सहाय। कीरत फैली देशन देशन, दुखिया दरस परस को जाए। कीरत फैली देशन देशन। कीरत फैली देशन देशन, दुखिया दरस परस को जाए। साविर सूरत मैया तोरी, मन भक्तों का रही लुभाए। मनोकामना पूर्ण करती, देती मैया प्यारे दुलार। अंधों को नैना दई तुमने, बांझन ललना दई गहाय। कोढ़िन काया उज्जवल कर दई, धन धन तुम्हें भवानी माँ। भर भर तिरिया जल ढारत हैं, मैया मंद मंद मुस्कान। नवरात्रि की पावन बेला, द्वार की शोभा कहीं न जा। ज्योति अखंड जले मढ़िया में, अतर मोंगरा रहो महका। ताजे फूल चढ़े चरणों में, आल्हा पूजा कर बे आए। बेला चमेली जूही चांदनी। बेला चमेली जूही चांदनी, अपनी ड्यूटी रही बजाए। फूल देख पंडा हैरत में, लीला माँ की कहीं न जाए। है वरदान जिसे मैया का, उसको खौफ किसी का ना। कठिन तपस्या की आल्हा ने, शारद दर्शन दिए दिखाए। भावनाओं की भूखी मैया, सुनने कथाएं ऐसी आए। बात पुरानी समझे ज्ञानी, अज्ञानी को समझाए। बड़े बड़े राजा महाराजा, सुनी वीरता कहीं न जाए। एक रात शारद मैया ने, आल्हा को दिया सपने दिखाए। आल्हा सोवे रंग महल में,
जीवन सदा सफल हो जाए, इतना कह के गायब हो गई। पर्वतवासिनी शारद माँ नींद उचट गई है आल्हा की। शारद माँ का ध्यान लगा, फटी पे पहरी हुआ सवेरा। चौदस देखे नजर पसार है, जम घंट लगा राजों का। मन में फूले नहीं समाए, मची खलबली है वीरों में। जिनकी दशा न भरनी जाए, मची खलबली है वीरों में। मची खलबली है वीरों में, जिनकी दशा न भरनी जाए। ताल ठोक कोई मूंछों में थे, कोई छाती को रहा फुलाए, कोई दल्होड़े कोई चिल्लावे, कोई घोड़े को रहा सजाए। हाथी घोड़ा लसगर सज गए, बलबल ऊट मूड़ मटकाए। सर काटन की जब सुध आई, सारे राजा गए घबराए। हिम्मत वाला वीर बना फरी, आल्हा मोहबे का सरदार। करी तैयारी है गंगा की, सफर खोर के भाव तैयार। जहाँ पर मूरत थी माता की, भीषण जंगल और पहाड़। नंगे पग द्वारे तक पहुँचा, करने अपनी जान निछार। नंगे पग द्वारे तक पहुँचा। नंगे पग द्वारे तक पहुँचा, करने अपनी जान निछार। करी दंडवत जगदम्बा की, पूजा रचा करी तैयार। छत्री बेटा माधवला का, दक्ष राज का राजकुमार। सुमरन करके माँ शारद को, लंबी खेच लई तलवार। काट लई आल्हा ने गर्दन, कर दई अपनी जान निछार। देख लकारी हंसी भवानी, भेंट करे आल्हा उपहार। धरती वहाँ की लाल हो गई, बहने लगी खून की धार। प्रकट भई जगदम्बा मैया, सकल जगत की पालनहार। अमर बनाया है बेटे को, आल्हा ने लय चरण पखार। अमर बनाया है बेटे को। अमर बनाया है बेटे को, आल्हा ने लय चरण पखार। बोली शारदा तब आल्हा से, पूर्ण हो जाए काज तुम्हार। मांग तुझे मन का वर दूंगी। हो गई खुशी भवानी माँ, जोड़ी मांग लई आल्हा ने। भूले बाहें बना पर राय, भूले भुलैया कैसे हो गई। मांगो नहीं उदय चंद्राय, भक्तों का है आना जाना। जय जय बोलो शारदा माँ, एक समय की बात सुनाऊं। भक्तों सुनना ध्यान लगा, मैहर के सम्राट कहाते। दुर्जन से था उनका नाम, राजा के ही गांव का ग्वाला। चरवाई का उसका काम, राजा के ही गांव का ग्वाला। राजा के ही गांव का ग्वाला, चरवाई का उसका काम। रोज चराने गौए जाता, लौटत में हो जाए शाम। बियाबान जंगल में ग्वाला, गैया देखा करे तमाम। सुंदर गैया रंग सुनहरा, आकर मिली झुंड में आन। एक दिन देखा बड़ा अचंभा, जो ग्वाला की समझ न आए। सुंदर गैया झुंड में चरती, जिसकी सूरत अलग दिखाए। हिलमिल कर गैयों के संग में चरती रोज सुनहरी।
हृदय में गई समा ठान ठान लई चरवाहे ने। मन में अपने किया विचार आज मैं गैया के मालिक से मांगूंगा चरवाई जाए। सारी गौएं गाँव निकल गई, दिन डूबा लग गौ अंधियार, उस गैया के लगा पछारे। ग्वाला पहुंचा बीच पहाड़, गैया घुसी गुफा के अंदर। बंद गुफा का हो गया द्वार, बैठा ग्वाला गुफा के बाहर। इत उत देखे नजर पसार, डरवा दी आवाजें आती। माँ की लीला अपरंपार, डरवा दी आवाजें आती। भी ग्वाला खाए नहार, मुश्किल से वो सिला हटी तो खुल गया तभी गुफा का द्वार। बूढ़ी माँ का भेष बना कर आई है सारद पगधार। बोली सारद उस ग्वाला से मीठे स्वर में वचन उचार, बेटा इतनी रात हो गई, काली खोह लगी अंधियार, क्यों बैठा है इस जंगल में, मुझको बतला क्या है बात। ग्वाला बोला बूढ़ी माँ से तुम्हारी गैया रोज चरात, चरवाई लेने आया हूँ, इससे बैठा हूँ मेरी मात, चरवाई लेने आया हूँ। इतनी कृपा माई हो जा, बोली बूढ़ी माँ ग्वाला से, बेटा ठहर काए घबरात। बूढ़ी माँ गई गुफा के अंदर, जो के दाने लाई उठा, दाने रखे सूप में माने, और ग्वाला को दिया गहा। कहने लगी माई ग्वाला से, बेटा सुन ले ध्यान लगा, बियाबान में मत आया करे, क्या तुझे खौफ जरा भी ना। बोला ग्वाला बूढ़ी माँ से, जंगल में क्यों बस गैया, इस पर जवाब दिया मैया ने। और महले तरिया मन ना भाई, इस पर जवाब दिया मैया ने। पर जीवन रही बिता, देखत देखत गायब हो गई सारद मात भवानी माँ, जो के दाने बांधे पुटरिया। ग्वाला घर को वापस आए, घर में आके पोटरी खोली, हीरे मोती रहे दिखा, चकाचौंध हुआ ग्वाला बेचारा। मन में गया सना का खा, इसको रखूं कहाँ छुपा के। ग्वाला सोच सोच रह जा, दूसरे दिन गया राजसभा में, जहाँ राजा का लगा दरबार। सभा बीच राजा से बोला, ग्वाला मीठे वचन उचार, सभा बीच राजा से बोला। राजा साहब दुर्जन से बतलाया है पूरा सहार, लेने जब मैं गए चरवाई, मेरा यही हुआ सत्कार, हीरे मोती दिए माने, इनको आप करो स्वीकार। सुनकर बातें उस ग्वाला की, राजा रह गए मन को
किया जाए दरबार, कूच करेंगे कल हम यहाँ से। बूढ़ी माँ से मिलेंगे जाए, अपने अपने घर सब आए। राजा सोवे से जिप जाए, बूढ़ी माँ की वो सब बातें सपने में सब रही दिखाए, बूढ़ी माँ की वो सब बातें। बूढ़ी माँ की वो सब बातें सपने में सब रही दिखाए, राजा को दर्शन दे गई वहाँ। राजा बहुत खुशी हो जाए, बोली सारद तब राजा से। राजन सुन ले कान लगाए, जहाँ पर मोरी रखी मूर्ति वहाँ पर मढ़िया दे बनवाए। मेरी पूजा अर्चना करके करवा दे मेरा प्रचार, पूर्ण होगी मनोकामना। दर्शन दे माँ गई सिधार, नींद खुली है जब राजा की। तब ग्वाला से कही सुना, हुक्म दिया है मजदूरों को। काटो छाटो हार पहाड़, ग्वाला को लेकर के आई। जो थे दुर्जन से सरदार, ग्वाला को लेकर के आई। ग्वाला को लेकर के आए, जो थे दुर्जन से सरदार। रास्ता बनाया मजदूरों ने, कष्ट सहे हैं भले अपार। जहाँ पर प्रतिमा थी देवी की, मढ़िया बनाई गुम्मजदार। कीरत फैल गई मैहर की, हो रही जग में जय जयकार। महाराजा ब्रजनाथ सिंह जू देव ने सीढ़ियां दी बनवाए, धन्य हुआ ग्वाला का जीवन। राजा को दिया धन्य बना, स्वर्ग के जैसा माँ का भुवन है। शक्ति स्वरूपा जो कहलाए, चैत मास वो कुंवर दशहरा। भक्तों की लगी भीड़ अपार, संजो भगती करे तुम्हारी। मैया सदा रहो मेरे साथ, मैया सदा रहो मेरे साथ। आल्हा को दिया माने हमारे बनाए माँ। श्री गणेश का सुमरन करके शारद माँ को ध्यान लगा। जय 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 संतोषी माता, तेरी व्रत कथा रहेगा तेरे इन पावन चरणों में। संजो अपना शीश नवाए, संतोषी माता ही अपने भक्तों को संतोष दिलाए। मनोकामना पूर्ण करती, बिगड़े काम सभी बन जाए। श्री गणेश की तुम हो पुत्री, रिद्धि सिद्धि तेरी माता। रखे व्रत इनका जो कोई, उनके घर खुशियाँ आ जाए। एक कहानी बहुत पुरानी, भक्त जनों को रही सुनाई। एक कहानी बहुत पुरानी। एक कहानी बहुत पुरानी, भक्त जनों को रही सुनाए। एक थी बुढ़िया, उस बुढ़िया के
बीच समझे कुछ ना। एक दिन आया अपनी पत्नी से कहने लगा खूब हर्षा। एक दिन आया अपनी पत्नी से बड़े प्यार से खाना खिलाए, काम नहीं करता मैं कुछ भी, फिर भी कितना प्यार लुटा। तब बोली पत्नी प्रीतम से बड़े ना समझ हो तुम। हाँ सासू हमारी बड़ी दुभाती, दिल से तुम्हें चाहती ना। 6 बेटों की जूठन सारी देती है माँ तुम्हें खिला। सब समझे तुमको मैया झूठा प्यार दिखा। तुम हो प्रीतम भोले भाले, देती हूँ मैं तुम्हें बता। एक दिन आए अपनी मैया को लेना चुपके से अजमा। एक दिन आए अपनी मैया को मेरी माँ ऐसी है ना। पत्नी बोली जो भी सच है मैंने तुम्हें दिया बतलाए। मानो या मत मानो स्वामी, दिया है पत्नी धर्म निभा। छोटा बेटा एक दिन लेटा, लिया बहाना एक बना। तबीयत ठीक नहीं है मेरी मैया, आज यही सो जाए। बोली मैया सो जा बेटा, बाद में लेना खाना खाए। फिर मैया ने 6 बेटों को भोजन प्रेम से दिया करा। फिर मैया ने 6 बेटों को एक थाली में लई सजा। देख रहा था छोटा बेटा सारा माजरा पलक उठा। लेकर थाली जूठन वाली बोली माँ छोटे से जाए। उठो लाल अब आंखें खोलो, खाना लाई हूँ लो खाए। बोला बेटा भूख नहीं है, रहा है मेरा मूड पिरा। कल परदेश को जाऊंगा मैं, करूँ नौकरी वहाँ पे जाए। बोली माँ कल किसने देखा, अभी चला जा बैग उठा। बोली माँ कल किसने देखा। बोली माँ कल किसने देखा, अभी चला जा बैग उठाए। कड़वे बचन सुने मैया के, बेटा के आंसू आ जाए। बात याद आ गई पत्नी की, पहुंच वो पत्नी ढिग जाए। गौशाला में जिसकी पत्नी कंडे थाप रही बतलाए। बोला पत्नी से वो लड़का मैं परदेश रहा हूँ जाए। बात तुम्हारी सच है प्यारी, मैया झूठा प्यार जताए। रहना ठीक ठाक से गोरी, दिल में तुम संतोष बनाए। सदा धर्म की राह पे चलना, जाता हूँ तुमको समझाए। हिलकी भर गई उस लड़के की, पत्नी को भी दिया रुलाए। हिलकी भर गई उस लड़के की।
देख मन को बहलाए, अपनी एक अंगूठी उसने दीनी पत्नी को पहना। बोली पत्नी अपने पति से, मेरे पास तो कुछ भी ना, सने हाथ गोबर के दोनों, पति की पीठ पे दिए छपा, यही निशानी लेकर लड़का पहुंच गया एक शहर में जा, एक सेठ के यहाँ नौकरी। उस लड़के ने लई लगा एक सेठ के यहाँ नौकरी। एक सेठ के यहाँ नौकरी उस लड़के ने लिया लगा, काम देख कर देंगे तनख्वाह। लड़के को दीना समझा, किया काम मेहनत से उसने, बढ़ता चला गया व्यवसाय, काम से खुश हो करके सेठ ने दई मेहरबानी दिखलाए। होता मुनाफा जितना उसको देता, आधा उसे थमा। धीरे धीरे 12 वर्ष में लड़के ने धन लिया कमाए, नामी सेठ बन गया वो तो। लीना धंधा और बढ़ा, इधर गांव में उसकी पत्नी वन में लकड़ी काटे जाए, रोज लकड़ियां काट काट कर बोझ बना कर घर को आए, रोज लकड़ियां काट काट करे। रोज लकड़ियां काट काट कर बोझ बना कर घर को लाए। वो बुढ़िया उस छोटी बहू को जली कटी सी रोज सुना दे, आटे की भूसी की रोटी, टूटे नारियल पानी पिला। एक दिन लकड़ी को लेकर वो जंगल से रही थी जा, रास्ते में एक मंदिर देखा जिसमें बैठी थी महिला। महिलाओं से उसने पूछा, बहना हमें देव बतलाए, किसका पूजन करती हो तुम? सारी कथा देव समझा। एक लकड़हारी की सखियां व्रत की विधि रही समझा। ये व्रत है संतोषी माँ का, शुक्रवार को रखा जाए, ये व्रत है संतोषी माँ का। ये व्रत है संतोषी माँ का, शुक्रवार को रखा जाए। सुबह नहा धो करके माँ को विधि पूर्वक पूजा जाए, फिर अपनी संतोषी माँ को गुड़े चने का भोग लगा। व्रत वाले परिवार में उस दिन नहीं खटाई कोई खाए, शाम को संतोषी माता की पूजा करे, आरती गाए, बिगड़े काम बनाती मैया, मुकदमे देती जितवाए। सुनी गोद भरे बांझन की, घर में सुख संपत्ति आए, व्रत करने वाली कन्याएं मन चाहा वर लेती पाए, बिछड़े मीत मिलाती मैया, परदेसी घर वापस आए, बिछड़े मीत मिलाती मैया।
उससे चलने लगे तुम्हें बतलाए उसके जेठ जेठानी उससे। उसके जेठ जेठानी उससे चलने लगे तुम्हें बतलाए अब क्या बोलेगी वो हमसे। एक है करके उसे चिढ़ाए सुन करके ये कड़वी बातें। छोटी बहू गई दुखियाए अपनी संतोषी माता को दीनी है फरियाद सुनाए मैया मैंने धन कब मांगा। पति के दर्शन दे करवाए सुनकर संतोषी माता मन में गई बहुत हर्षाए। संतोषी माता ने सपना दीना उसके पति को जाए सपने में माँ जाकर बोली देना मेरी ज्योत जला तू कल अपने घर को जाना। तेरी पत्नी रही बुला तू कल अपने घर को जाना बेटा। तू कल अपने घर को जाना तेरी पत्नी रही बुलाए। भोर भई तो रात का सपना उसने सेठ को दिया सुना। बोला सेठ चले जाओ तुम माँ का दीपक देव जला कैसे जाऊंगा मैं घर को। मेरी समझ कछु ना आए लेने देने अटका है काफी। उसको पहले लून पटा लड़के ने फिर माँ के नाम का घी का दीपक दिया जला बैठ गया अपनी गद्दी पर। लेने देने सब साफ हो जाए थोड़ी देर में उसके हाथ में काफी पैसा गया था आए करी तैयारी घर जाने की। गहने वस्त्र खरीदे जाए करी तैयारी घर जाने की। करी तैयारी घर जाने की गहने वस्त्र खरीदे जाए। इधर लकड़हारियों बोली मैया वहाँ धूल दिखलाए कैसे धूल उठी रास्ते पर। जिसका मोह देव भेद बता बोली माँ तेरे पति आ गए। अब कर ले तू एक उपाय बना 3 गट्ठा लकड़ी के। एक नदी पर दे पहुँचा एक यहीं पर छोड़े जाना। एक बोझ तुम ले उठा घर पर जाना तो ये कहना मैया भोजन देव करा भूख लगी है मुझको भारी। भूसी की रोटी देव खिला टूटे नारियल में पानी दो। अतिथि कौन गया है आ टूटे नारियल में पानी दो। टूटे नारियल में पानी दो अतिथि कौन गया है आज। बोझा लेकर घर को पहुंची वही कहा जो दिया सिखाए। सुनकर उसकी बात वो लड़का बाहर निकला देखाया देखे अंगूठी हाथ में उसके। पत्नी को पहचाना हाँ लड़के ने पूछा मैया से ये स्त्री गई कहाँ से आ। बोली माँ तेरी पत्नी है। इधर उधर जो घूमे जाए गया है तू परदेश में जब से। लिया है कैसा हाल बना बोला बेटा समझ गया मैं। बोला मत अब आगे जा दूसरे घर की चाबी दे दो। दोनों वही रहेंगे जा दूसरे घर की चाबी दे दो।
बच्चे खटाई मांगे जाए, तब चाची ने मना कर दिया। कुछ पैसे दीने पकड़ा, जाकर एक दुकान पे सबने ले ली इमली लीनी खाए। रुष्ट हो गई संतोषी माँ, सैनिक राजा के गया पकड़ ले गई उसके पति को। पत्नी गई बहुत घबराए संतोषी माँ के मंदिर में। पहुंच गई पत्नी दुखिया, मैं उद्यापन करूं दोबारा, मुझको माफ करो माया, मेरे पति सलामत लौटे। मैया कृपा देओ बरसा, मेरे पति सलामत लौटे। मेरे पति सलामत लौटे, मैया कृपा देओ बरसा। बोली मैया जा तू बेटी, तेरे पति तुझे मिल जाए। जब लौटी पत्नी घर अपने, पति मिले रास्ते में, हाय बता दिया राजा ने मुझको। मिलने के लिए लिया बुलाए, घर आकर कीना उद्यापन। ब्राह्मण बच्चे लिए बुलाए, उद्यापन करके बच्चों को प्रेम से भोजन दिया करा। खुश हो गई संतोषी माता। एक दिन वो घर गईया, धरा भेष बुढ़िया का माना। गुड़े चने मुंह पर लिपटा, देखा जब उसकी सासू ने। जोर जोर माँ पर चिल्ला, देखा जब उसकी सासू ने। देखा जब उसकी सासू ने, जोर जोर से रही चिल्लाए, कौन घुसा आ रहा है घर में, इधर कहाँ को रही है जाए। जब देखा छोटी बहू ने, संतोषी माँ गई दिखाया कर लेट गई चरणों में। माता को दिया शीश नवाए, बोली वो अपनी सासू से। एह मेरी संतोषी माँ अपने रूप में आ गई मैया, सबको दर्शन दिया कराए। सबने माँ से माफी मांगी, माँ ने कृपा दई बरसा, खुशियाँ बरसा दी उस घर में। संतोषी माँ ने हर्षाए, रमेश भैया ने लिखा है आना, संजो बघेल ने दई सुनाए। संतोषी माँ की कथा सुनाए, संतोषी माँ की कथा सुनाए। सिंध नदी तट पे बना एक प्यारा स्थान, धाम रतनगढ़ नाम है, जाने सकल जहान। जय हो जय अंजनी के लाला, संजो तुमको शीश नवाज। आन विराजो स्वर की देवी, मात शारदा करो सहाय। गौरी सुत गणराज गजानन, करियो कृपायान के रिद्धि सिद्धि के तुम हो दाता। संजो तुमको रही बुलाए, इतिहासों में पढ़ी लिखी जो, आज वो गाथा रही सुना। जय हो जय दतिया की माटी, जिसकी महिमा कही न जाए, इतनी प्यारी है सुंदरता। कामदेव भी जाए ल जाए, चमत्कार की है ये धरती। वेद पुराणे रहे बता, चमत्कार की ये है धरती। माँ
भैया, कोई भी नहीं दुखी रह पाए, ध्वजा पताका रतन से की चारों तरफ थी फहरा, दिन पे दिन राजा का वैभव, यश और कीर्ति बढ़ती जाए, दिन पे दिन राजा का वैभव। दिन पे दिन राजा का वैभव, यश और कीर्ति बढ़ती जाए, समय चला फिर अपनी चाल से, समय बीतता पल पल जा, एक दिवस फिर रतन सेन ने राजा पुत्र को दिया बनाए, बोले रतन से गंगाधर से, बेटा मेरे सुनो यवराज, राज काज कुछ करना ऐसा, चारों तरफ ध्वजा फहरा, जो कोई भी तुमको देखे, रतन से का पुत्र बुला, नाम कभी ना झुकने देना, चाहे जान भले ही जाए, ऐसा शासन किया पुत्र ने, धर्म ध्वजा 14 फहरा, नाम बढ़ाया अपने पिता का, ऐसा शासन दिया चला, नाम बढ़ाया अपने पिता का। नाम बढ़ाया अपने पिता का, ऐसा शासन दिया चला, एक समय फिर ऐसा आया, दिया विधि ने चक्र चला, रतन से राजा महाराजा, बीमारी से गए सता, कुछ दिन बीते रतन से को, गए महाराजा स्वर्ग सिधार, महारानी श्री चंद्रकला जी सती हो गई संग महाराज, पुत्र पे आ गया संकट भारी, को होनी में होए सहाय, कौन विपत में बने सहायक, ऐसो साथ पिता को राय, सब कुछ तो मिलता जीवन में, लेकिन नहीं पिता मिल पा, रतन सिंह की मौत पे उनका, रोवे पुत्र आंख बिलखा, रतन सिंह की मौत पे उनका। रतन सिंह की मौत पे उनका, रोवे पुत्र आंख बिलखा, ब्याह रचाया चंद्रवती से, चंद्रकला सी रानी राजा रतन सिंह के घर में, दो संतानें गई फिर आए, नाम पुत्र का गंगाराम था, पुत्री श्री मड़ूला राय, बचपन से माड़ूला देवी, शांतशील स्वभाव की राय, बड़े हुए जब पुत्र पुत्री, रोज शिकार खेल में जहाँ शेर चीतरा हिरन पशु को, एक ही बाने में मार गिरा, जीव सुनो जो हाहट उनकी, अपनी गुफा में छिप छिप जहाँ, जहरीले जो जीव थे वन में, कुंवरे सिंह के बध में राय, जहरीले जो जीव थे वन में। जहरीले जो जीव थे वन में, कुंवर सिंह के बध में राय, गंगाराम माड़ूला देवी, जब जंगल से घर को आ, रात को सोते वक्त उन्हें तब, रोज भयानक सपने सताए, का एक चौक उठ जावे, सिंध नदी तट के युवराज, रानी चंद्रकला बेटे को, देखो ना देती है लगा, समझावे बेटे बेटी को, बात मानना गंगा राय, अब शिकार खेलन ना जइयो, बोली रानी उन्हें समझा, तुम मेरी अखियों के तारे, तुम में बसे प्राण हमारी, इसीलिए ना जाना अपन को, बार बार माता समझा, इसीलिए ना जाना बन को।
करे उनका युवरा बेटी माड़ूला राजा की। अति सुंदर गुणवान सुहा जिसकी सुंदरता को देख के चंद्र घटा भी छुप छुप जाए, ऐसी दिखती थी वो बेटी। जो पूनम का चांद दिखा बेटी माड़ूला राजा की। रोज नहाने पोखर जाए केस दिखे ऐसे बेटी के। जैसे चंद्र छटा बिखरा एक दिवस माड़ूला जी के। कैसे उलझ गए नदी में जाए कछू कैसे माड़ूला जी ने दिए नदी के मध्य बहा कछू कैसे माड़ूला जी ने। कछू कैसे माड़ूला जी ने दिए नदी के मध्य बहा, नदी की धार से कैसे बहा के अलाउद्दीन के राज्य में आ। अलाउद्दीन दिल्ली का राजा जो शासक दिल्ली को राय पड़ी नजर उनके मंत्री की। उसने लीना कैसे उठा देखे कैसे फिर महाराजा ने सोने जैसे कैसे दिखा बोले राजा मंत्री वर से। सुनियो मंत्री गाने लगा वो भी कितनी सुंदर होगी जिसके लाए तुम कैसे उठा मोहित हो गया कैसे पे राजा। अपने कैसे रहा सहलाए बोला अल्लाह कैसे जिसके हमको उससे देव मिलाए बोला अल्लाह कैसे जिसके। बोला अल्लाह कैसे जिसके हमको उससे देव मिलाए रानी महलों की बनाऊंगा। एह कौन पता लग जाए बोला राजा मंत्री वर से। मंत्री लाओ पता लगा एक माह का समय है तुमको। राजा ने जे वचन सुना नहीं पता लाए जो घर तुम जाओगे तुम शीश कटा सही पता जो लाए घर तुम वो देंगे जो ले मंगा। जानूंगा जब उसका परिचय लूंगा उससे ब्याह रचा रानी वो दिल्ली की होगी। मेरी पटरानी कहलाए अपने मन दिल्ली का शासक। ऐसे सपने सजाता जाए अपने मन दिल्ली का शासक। अपने मन दिल्ली का शासक ऐसे सपने सजाते जाए राजा का मंत्री जब भैया गांव गांव में ढूंढन जाए आखिर कौन है वो महारानी जिसके लिए सुल्तान भेजा। चलत चलत राजा का मंत्री धाम रतनगढ़ पहुंचा जाए बोला मंत्री फिर अल्लाह से क्यों रहे अल्लाह अब तड़पाए खोजत कितने दिन हो गए अब तो दो हम पता बताए कहाँ छिपा वह चांद सा चेहरा। कितने राज ढूंढ हमें आए वो है सीता या जगदम्बा या वो काली मात सुहा जो भी हो अब मेरे अल्लाह हमको
आसमान में धूल उड़ाया आस पास के राज्य के राजा फौज को देख के घबरा जा जैसे ही देखे वो सेना मन में जाए सना का खाए 8 दिना तक चलकर सेना नगर रतनगढ़ पहुंची जाए 8 दिना तक चलकर सेना 8 दिना तक चलकर सेना नगर रतनगढ़ पहुंची जाए नगर रतनगढ़ सिंध नदी तट अपना डेरा लिया जमाए पत्र लिखा फिर बादशाह ने मंत्री वर को दिया पठा बोले कहना गंगा राम से सुन लो मंत्री कान लगा बहन ब्याह दो अपनी हमसे राजा ने ये वचन सुना तुमने नहीं किया जो ऐसा किले में देंगे आगे लगा चल पड़ा मंत्री पत्र को लेके राजा के ढिग पहुंचा जा बोला मंत्री गंगा राम से गंगा राम को शीश झुकाए पत्र दिया मेरे राजा ने महाराजा पढ़ो ध्यान लगा पत्र दिया मेरे राजा ने पत्र दिया मेरे राजा ने महाराजा पढ़ो ध्यान लगा पत्र को पढ़कर गंगा राम जी मन में गए सना का खाए बादशाह ने लिखा था उसमें सुन लो बात तुम गंगा राय अपनी बहन मढ़ूला जी का हमसे दो तुम ब्याह रचाए महाराज श्री गंगा राम ने तभी बहन को लिया बुला देवी माड़ूला देवी को पूरा हाल दिया बतला दिल्ली का शासक है खिलजी हमसे युद्ध करन को आ बोली माड़ूला भैया से क्यों भैया तुम रहे घबरा वीर नहीं डरते हैं युद्ध से चाहे जान भले ही जा वीर नहीं डरते हैं युद्ध से वीर नहीं डरते हैं युद्ध से चाहे जान भले ही जाए भैया दे दो उसे चुनौती अपना युद्ध का बिगुल बजा तभी राजा श्री गंगा राम ने युद्ध का दिया आदेश सुना ऐसे सज गए गंगा राम जी जैसे इंद्र अखाड़े जाए अपनी बांधी ध्वजा पताका साथ में ली तलवार उठा कई दिवस तक चला युद्ध फिर धरती अंबर गए थर्रा 1000 दिल्ली के सैनिक गए युद्ध में मारे जाए बादशाह ने याद में उनकी एक मकबरा दिया बनवा लेकिन तभी एक चुगलखोर ने युद्ध में कर दी चुगलिया लेकिन तभी एक चुगलखोर ने लेकिन तभी एक चुगलखोर ने युद्ध में कर दी चुगलिया धाम रतनगढ़ के जो राज थे बादशाह को दिए बतलाए कि बाबरी बनी रतनगढ़ जिसका जल अमृत कहला उसके जल को जो भी इंसान अपने घाव में ऐदी लगा रोग दूर उसके हो जाते वो जल देता घाव मिटा उसी वक्त राजा के सैनिक महल के अंदर पहुंचे जा राजा के सैनिक ने जल को अपने जिस्म पे लिया लगा सूख गई वो वही बाबरी क्योंकि रक्त वो गंदा रहा पानी के संकट से फिर जा त्राही माँ में रही चिल्ला
सुना माँ अपने में हमें संभालो। मैया आप की जय जय राग तभी देवी माडूल धरती गई। परिवार के सेहत समाय हुई आकाशवाणी अंबर से। तेज से बिजली कड़की जा जब तक सूरज चांद रहेगा। धाम रतनगढ़ पूजा जाए अमर रहे देवी माडूला। अमर रहेगा गंगारा उसी दिवस से धाम रतनगढ़। मेला लगता देख लो जाए बड़ा ही सुंदर बना है मंदिर। जिसकी शोभा कहीं न जाए बड़ा ही सुंदर बना है मंदिर। बड़ा ही सुंदर बना है मंदिर जिसकी शोभा कहीं न जाए। एक और यहाँ परम सत्य है जो पूरी दुनिया में ना आए किसी मानव को जहरीला करे। कोई जीव ले डस के आए धाम रतनगढ़ आए वो गर। असर जहर का होता ना कुंवर सिंह का बंध लगे ज्यों। पूरा जहर उतर वो जा दूर दूर से यहाँ पे भैया। दीन दुखी नित्या